क्या आपको टाइपिंग कम आती है या आपकी टाइपिंग स्पीड कुछ ऐसी है, लेकिन इस वीडियो के बाद से आपकी टाइपिंग स्पीड कुछ ऐसी हो जाएगी, क्योंकि आज मैं आपको इस वीडियो में टाइपिंग के 3 ज़बरदस्त ऐसे स्पेशल पॉइंट्स के बारे में बताऊंगा जो आप सभी को ज़रूर पता होना चाहिए, जिसके बाद से आप टाइपिंग में मास्टर बन जाओगे। एंड लास्ट में टाइपिंग के कुछ इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस भी है, तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। हे गाइस, व्हाट्सअप, वेलकम टू प्राइक्स टेक, लेट्स स्टार्ट इट। दोस्तों, टाइपिंग सीखने से पहले हमें कीबोर्ड के बारे में जानना चाहिए। फॉर एग्जांपल, सपोज़ आपको ड्राइविंग सीखनी है, तो ड्राइविंग सीखने के लिए उस गाड़ी के बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए कि कहाँ पर उसका स्टीयरिंग, गियर, क्लच एंड ब्रेक सिस्टम है, क्योंकि उस गाड़ी को सामने देख कर चलाना होगा। ठीक उसी प्रकार टाइपिंग के लिए भी कीबोर्ड के बारे में जानना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको अपने डेस्कटॉप में सामने देखकर कीबोर्ड से टाइपिंग करना होगा। पॉइंट नंबर 1, अंडरस्टैंड कीबोर्ड लेआउट। कीबोर्ड मोस्ट पॉपुलर एंड कॉमनली यूज्ड इनपुट डिवाइस है, जो आज टाइपिंग के लिए खास तौर पर यूज़ किया जाता है। आज के टाइम में कीबोर्ड डिफरेंट टाइप के वैलिड लेआउट्स में मार्केट में अवेलेबल है। हालांकि सबसे स्टैंडर्ड यूज़ में क्वालिटी कीबोर्ड आता है, जिसका हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं, और ये फर्स्ट रो के लेफ्ट हैंड साइड में 6 की के नेम के साथ अवेलेबल होता है। अब हम जानेंगे कीबोर्ड के सेक्शंस के बारे में। एक स्टैंडर्ड क्यूआरटी कीबोर्ड 4 सेक्शन में डिवाइड होता है। नंबर फर्स्ट, अल्फ़ा न्यूमेरिक कीज़। इस सेक्शन में आपको कीबोर्ड के टॉप लाइन में ए से जेड तक अल्फ़ाबेट की और 0 to 9 तक न्यूमेरिक की देखने को मिलती है। नंबर 2, न्यूमेरिक कीपैड। न्यूमेरिक कीपैड कीबोर्ड के राइट हैंड साइड पर होती है। इस कीपैड का लेआउट कैलकुलेटर के जैसा सिमिलर है, जिसका यूज डाटा एंट्री, बैंकिंग में मोस्टली नंबर्स को कैलकुलेट करने के लिए करते हैं। नंबर 3, पंक्चुएशन कीज़। इस की का ज़्यादातर यूज़ शिफ्ट के साथ किया जाता है। नंबर 4, स्पेशल कीज़। इनमें फंक्शन कीज़ F1 to F12 आती हैं, जिसमें हर एक की का यूज़ आपके एप्लीकेशन प्रोग्राम पर डिपेंड करता है जिस पर आप वर्क कर रहे हैं। ऑल्ट और कंट्रोल की का यूज़ अदर की के कंजक्शन के साथ किया जाता है। एस्केप की, इसका यूज़ किसी प्रोग्राम को एग्जिट और क्लोज करने के साथ साथ डिवाइस में स्पेशल कोड्स को सेंड करने के लिए करते हैं। पॉइंट नंबर 2, स्टेजेस इन लर्निंग टच टाइपिंग। टाइपिंग सीखने के लिए आपको इन 3 स्टेजेस को फॉलो करना होगा। स्टेज 1, सबसे पहले आपको कीबोर्ड की होम रो जो कैप्स लॉक की से स्टार्ट होती है, उसमें अपनी फिंगर को रखकर फिगर के अकॉर्डिंग वर्ड्स को लर्न कर लेना है, और इसके बाद बिना देखे टाइपिंग की प्रैक्टिस करना होगा, जिससे आप उन वर्ड्स को मेमोराइज़ कर पाएंगे। एंड इसी तरह आपको अपर रो और लोअर रो के साथ साथ अपर केस लेटर और सिंबल को लर्न कर लेना है, जो आपको प्रैक्टिस में ले लेना है। स्टेज 2, अक्सर आप उन कीवर्ड्स को याद करके टाइपिंग कीजिए जो आपके सिलेबस में ज़्यादा आते हैं, या आप इस सेंटेंस ए क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओवर द लेजी डॉग का यूज़ करके टाइपिंग की प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिसके बाद से आपको कीवर्ड लर्न हो जाएंगे। स्टेज 3, इसमें आपको जितना हो सके डेली उतनी ही टाइपिंग की प्रैक्टिस करना, जो आपको जल्दी मेमोराइज हो जाएंगी। टाइपिंग में मास्टर बनने के लिए कीबोर्ड में बिना देखे टाइपिंग करना ही सबसे इम्पॉर्टेंट रूल है। नेक्स्ट पॉइंट नंबर 3, टिप्स फॉर टच टाइपिंग। नंबर फर्स्ट, हैंड पोजीशन ऑन कीबोर्ड। इसमें हम अपने कीबोर्ड पर हैंड की पोजीशन को जानेंगे। फिगर में कलर कोडिंग से यह पता चलता है कि कौन सी की को किस उंगली से दबाना चाहिए, तो आपको अपनी लेफ़्ट इंडेक्स फिंगर को रेड की पर एंड राइट इंडेक्स फिंगर को ग्रीन की पर फिगर के अकॉर्डिंग रखना है, जिसमें आपको टाइपिंग करने में कंफर्टेबल फील होगा। क्वालिटी कीबोर्ड पर FDSA और JKL की बेस पोजीशन को रिप्रेजेंट करती है। अगर आप हर बार जब अपना हाथ उठाते या मूव कराते हैं, तो अपनी उंगलियों को वापस उसी की पर लाने के लिए F and J की पर उभरी हुई लाइंस को फील करके आप उन की पोजीशन पर वापस लौट सकते हैं। कीबोर्ड के न्यूमेरिक पैड पर नंबर को फास्ट कैलकुलेट करने के लिए आपको अपनी मिडिल फिंगर को 5 पर, इंडेक्स फिंगर को 4 पर एंड रिंग फिंगर को 6 पी पर रखकर प्रैक्टिस करना है, जिसके बाद से आप धीरे धीरे आसानी से नंबर को कैलकुलेट करना सीख जाएंगे। और जब आपको @ हैशटैग, एक्सक्लेमेशन, परसेंटेज या और टाइप के सिंबल को यूज़ करना है, तो इसके लिए आपको अपने हाथ की छोटी उंगली को शिफ्ट की पर प्रेस करके यूज़ कर सकते हैं, जो कीबोर्ड के दोनों साइड पर अवेलेबल है। नंबर 2, बॉडी पोस्चर वाइल टाइपिंग। टाइपिंग करते समय आपको कुर्सी में सीधे बैठना है, अपने पैरों को फर्श पर बराबर से रखना है। याद रहे, आपको अपने पैरों को नीचे की ओर दबाना या उन्हें आगे की ओर फैलाने से बचाना है। कुर्सी और कीबोर्ड की ऊंचाई को कुछ ऐसा सेट करें कि आपकी कोहनी 90 डिग्री के साथ हो और कीबोर्ड से बाहें ज़्यादा पास हो सके। आपको अपनी आंखें और स्क्रीन के बीच की दूरी कम से कम 50 से 80 सेंटीमीटर रखनी है। एंड लास्ट, अब हम जानेंगे टाइपिंग के अदर गाइडलाइंस के बारे में। फिंगर टू की मैपिंग। इसका मतलब जिस की पर आपने उंगली रिजर्व की है, उसी फिंगर से उस की को यूज़ करें, ना कि किसी दूसरी उंगली से। स्पीड। टाइपिंग स्पीड को बढ़ाने के लिए सबसे पहले आपको सही ढंग से की मैपिंग आना इंपॉर्टेंट है, भले ही आपकी स्पीड धीमी क्यों ना हो।
जब आप अपने हाथ और उंगलियों की स्पीड को लिमिट में रखें और बेस पोजीशन को क्लोज में रखकर टाइपिंग करोगे तो आपकी टाइपिंग स्पीड में काफ़ी सुधार होगा। टाइपिंग करते समय कीज़ को बहुत ज़ोर से न दबाएं, कम से कम फोर्स लगाकर ही टाइपिंग करें। जब आप टाइपिंग करें तो कीज़ को ना देखें, उंगलियों की बेस पोजीशन जानने के लिए F&J की पर उभरी हुई लाइनों की मदद लें। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने टच टाइपिंग के कुछ टिप्स एंड गाइडलाइंस के बारे में जाना है। अगर आपको कीबोर्ड के शॉर्टकट कीज़ के बारे में जानना हो तो इस वीडियो को जरूर चेकआउट करिए, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन। ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। थैंक्स फॉर वॉचिंग।